खंबे की तार को हटा रहा ना वहाँ पे पत्थर है, इधर पत्थर उठा के इधर डाले यार कपड़े ओपन करने के लिए। ये भी आई आदमी तेरी मजा आया बड़ा। दो तार काट दो, तीन तार ही काट देगा। वहाँ का खंबा नहीं खींचना छुरी। हल्का लगा खंबा। जाएगी तुम्हारी गाड़ी भी रिस्क रहता है। बस आएगी तो 100% जेसीबी का और हमारी गाड़ी का लेवल देखना ग्राउंड पे कितना है। जेसीबी ही आधी टायर पूरा टायर इवन डूब पा रहा है।